Okay, good morning students. Myself Umesh. I'm working as a teacher in Lord Krishna School. In previous class, what we have learned, chapter number 1, we have mathematics, that is 3D dimensional figures, that is building with bricks. We have learned. We have completed chapter number 1, building with bricks. Now we are going to learn about chapter number 2. So what is the chapter number 2? That is long and short. Okay, before that, already in your third standard, what you have learned about metric measurements you have learned. Yes or no? Okay, metric measurements you have learned. In that, what we have learned? We have learned two topics. What is the two topics? That is standard units and non-standard units. What you have learned? Standard units and non-standard units. Are standard measurements or non-standard measurements? Clear? So what are the standard measurements and non-standard measurements? First we will go with the non-standard measurements. Okay. So what is the non-standard measurements? Suppose for example, our feet is a non-standard measurement. Okay, cubit. For example, that is from elbow to tip of your middle finger. That is your non-standard unit. Okay. So these topics you have learned. But non-standard units are not proper. For example, are not equal in measurement. Why? Because bade ke ज्यादा रहेंगे, है ना। अगर हम बड़े के क्यूबिट लेंगे तो ज्यादा रहेगा, अगर हम छोटे के लेंगे तो छोटा रहेगा। सो दीज डिफरेंसेस वी हैव सीन इन योर नॉन स्टैंडर्ड यूनिट्स। बट अ साइंटिस्ट, फ्रेंच साइंटिस्ट, उन्होंने इन्वेंशन किया, मैंने समझाया था आपको, फ्रेंच साइंटिस्ट है। सो ही इन्वेंटेड द मेट्रिक मेजरमेंट्स एंड ही हैज गिवन स्टैंडर्ड यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट्स, है ना। आपने स्टैंडर्ड यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट पढ़ा था। व्हाट इज द स्टैंडर्ड यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट? The standard units of measurement for length, weight and capacity. ये हमने पढ़ा था, तीनों के तीन हमने पढ़ा था ना third standard में। Yes, हमने पढ़ा था। तो आज now we are going to learn about length. Suppose for example if you want to check anything, अगर आपको तो check करना है कितना लंबा है, so you have to measure the length you have to measure. Okay? तो छोटे distance में रहेंगे तो उसे हम millimeter, centimeter हम करेंगे। And if it is distance and very long, we can measure in your kilometers. So in your third standard, what you have learned? Standard units of measurement. So that is length, weight and capacity. So these topic you have learned. But now itself in your fourth standard, long and short means it related to your topic length. You are related to topic what? Length. It is a standard unit or non-standard unit? It is a standard unit. Yes. So, but when, if with the measurements जो दिए हैं metric measurements में, already हमने पढ़े थे meter, centimeter. According to that, this is a standard unit of measurement. Clear? Now we will move on to the topic. Okay. So first we will go with the length. So length is a standard unit of measurement. Then what is the basic unit of length? The basic unit of length, what is the basic unit of length? Basic unit of length is equals to meter. Basic unit of length is equals to what? Meter. Okay. So main base of length ko hum kya bolenge? Meter bolenge. Clear? So the basic unit of length is equals to what? Meter. Clear? So then what is the 1 meter is equals to how many centimeters? 100 centimeters, you know already in your chapter, third standard already you have learned. Yes sir. So based on these only we are going to learn about chapter number 2, long and short. But short, you have to remember the basic unit of length, that is equals to meter. So you have to remember these sentences. Clear? Now, clear? So first millimeter, centimeter, meter, kilometer. Clear? So our main base meter is लिया है. Okay. So first of all, we have invented the term mainly with the meter. That's why we have taken this one as a base. Understand? Clear? So first millimeter. So how many millimeter makes 1 centimeter? So 10 millimeter. How many makes millimeter is equals to 10 millimeter is equals to 1 centimeter. Suppose for example in your scale, take your scale and observe. Okay, so usme yahan se aapko rahenge j
जीरो से लेके आपको टेन तक रहेंगे, ठीक है। इसमें पूरे वन टू थ्री फोर टोटल टेन तक इस तरह से रहेंगे। तो ये होगा 1 मिलीमीटर का, 10 मिलीमीटर इज इक्वल टू कितना होगा, 1 सेंटीमीटर होगा, ठीक है, अंडरस्टैंड। तो आपको 1 सेंटीमीटर के बीच में 1 2 रहेगा, इसमें 1 2 3 4 फिर 5 6 7 8 9 10, ओके, इस तरह से रहेगा। ये टोटल कितने डिविजन्स रहेंगे 1 सेंटीमीटर के बीच में, 10 डिविजन्स रहेंगे, यानी 10 मिलीमीटर इज इक्वल टू हाउ मच, 1 सेंटीमीटर, 10 मिलीमीटर इज इक्वल टू हाउ मच, 1 सेंटीमीटर, क्लियर। एक साइड पे इस तरह से रहेगा, एग्जैक्टली नीचे क्या रहेगा, 10 डिविजन्स बड़ा बड़े डिविजन्स रहेंगे। तो बड़े बड़े डिविजन्स को नीचे का स्केल क्या आपका मिलीमीटर्स का स्केल है, ठीक है, और दूसरे का कौन सा है, सेंटीमीटर का स्केल है। सो यू हैव टू टेक योर स्केल एंड ऑब्जर्व, अगर ऑब्जर्व करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, यानी 10 मिलीमीटर इज इक्वल टू हाउ मच, 1 सेंटीमीटर, क्लियर। तो फिर ये 10 मिलीमीटर कैसे बना, ओके, आप इंच भी बोल सकते हैं, दिस वन 1 इंच इज इक्वल टू भी आप बोल सकते हैं, दैट विल बी 10 मिलीमीटर दैट इज इक्वल टू 1 सेंटीमीटर हम बोल सकते हैं, क्लियर। अभी आपको पता चला 1 सेंटीमीटर कैसे आया एंड मिलीमीटर समझ में आया, ओके, नेक्स्ट नाउ वी विल गो विद द सेंटीमीटर, सेंटीमीटर पता चल गया, नेक्स्ट नाउ वी विल गो विद द मीटर। सो 100 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 1 मीटर, ओके। ना आपने छोटे-छोटे जो 1 mm 1 मिलीमीटर 1 मिलीमीटर जैसे कि 10 मिलीमीटर से आपको क्या बना, 1 सेंटीमीटर बना, इन द सेम मैनर बाय 100 सेंटीमीटर, ओके, 100 सेंटीमीटर होना चाहिए, सेंटीमीटर जैसे कि सेंटीमीटर एक बना, वैसे हाउ मेनी सेंटीमीटर्स यू नीड, 100 सेंटीमीटर्स यू नीड, ओके। सो इफ 100 सेंटीमीटर्स इज देयर देन इट विल बिकम 1 मीटर, इट विल बिकम 1 मीटर, ओके। नाउ इट इज कंप्लीटेड, नाउ 1000 मीटर्स, 1000 मीटर इज इक्वल्स टू 1 किलोमीटर। सो ऑलरेडी यू आर लर्निंग योर थर्ड स्टैंडर्ड अबाउट दिस, ओके, दिस बॉक्स यू हैव टू रिमेंबर इन योर माइंड, क्लियर। सो व्हाट, 10 मिलीमीटर इज इक्वल्स टू 1 सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर इज इक्वल्स टू 1 मीटर एंड 1000 मीटर इज इक्वल्स टू 1 किलोमीटर, क्लियर। सो अभी आपको पता चला 1 किलोमीटर में कितने मीटर्स रहेंगे, 1000 मीटर्स रहेंगे, सी। सो फॉर एग्जांपल सी, मैंने आपको थर्ड स्टैंडर्ड में पढ़ाया था, लास्ट स्टैंडर्ड यूनिट के बारे में सोचो। सपोज फॉर एग्जांपल माय मिडिल फिंगर दिस, फ्रॉम टिप ऑफ द माय मिडिल फिंगर टू अप टू हियर माय दिस शोल्डर, इट कंसिस्ट हाउ मेनी मीटर्स, 1 मीटर, हाउ मेनी मीटर्स, 1 मीटर, मगर मेरा तो सही रहेगा, अगर आप करके देखेंगे तो आपका सही रहेगा, दैट इज रॉन्ग। सो नॉन स्टैंडर्ड यूनिट्स में गलती आएगी, क्लियर। तो इसके लिए स्टैंडर्ड यूनिट का सभी का सेम रहने का रूल के मेट्रिक मेजरमेंट ऑफ फ्रेंच साइंटिस्ट ने वो किया, आपको पता चला 1 मीटर कितना होता है, एग्जैक्टली एग्जांपल इतना होता है। सो इतना 1 मीटर 1 मीटर 1000 मीटर रहेंगे तो कितना बनेगा, 1 किलोमीटर, क्लियर। सो लाइक दिस 1 मीटर, एग्जांपल लाइक दिस 1 मीटर, इसी तरह इन दिस सेम वे इफ देयर इज अ 1000 मीटर्स मींस व्हाट इट विल बिकम, 1 किलोमीटर, व्हाट विल इट बिकम, 1 किलोमीटर, क्लियर। सो दिस इज द टॉपिक, 10 mm इज इक्वल्स टू 1 सेंटीमीटर एंड 100 सेंटीमीटर इज इक्वल्स टू 1 मीटर एंड 1000 मीटर इज इक्वल्स टू 1 किलोमीटर। Then, in this topic, what you have to remember about standard units and non-standard units. Non-standard को remember करने की ज़रूरत नहीं है, standard units ही remember करेंगे। The basic unit of length is equals to meter. आपको ये याद रखना है, साथ में ये तीनों को याद रखना है, क्लियर। बस इतना ही इस चैप्टर में याद रखना है। नाउ वी विल गो विद योर टेस्ट बुक, व्हाट दे हैव गिवन इन योर चैप्टर एंड व्हाट द सम्स दे हैव गिवन, वी विल सी नाउ, क्लियर। सो आई एम मूविंग विद द फर्स्ट सम, आई एम मूविंग विद द फर्स्ट सम। सो फर्स्ट सम मींस व्हाट यू हैव टू डू, सो आपको फर्स्ट पेज में इस तरह से दिया है, ठीक है, आपको पीछे दिख रहा है। सो आपको पीडीएफ में आपको ये चैप्टर के बारे में आ जाएगा, ठीक है। तो पहले आपको फर्स्ट को ऑब्जर्व करना है, क्या क्या दिया है, सम डॉट्स दे हैव गिवन, ओके। सो व्हाट अबाउट दिस डॉट्स, सो इस डॉट्स के बारे में आपको क्या करना है, मींस आपको स्केल लेना है,
अंडरस्टैंड, यू हैव टू टेक स्केल, वन इरेजर, शार्पनर एंड पेंसिल, ये आपके सामने रखना है। रखने के बाद फर्स्ट यू हैव टू टेक स्केल एंड पेंसिल एंड स्केल्स को लेके इस डॉट से लेके इस डॉट पे आपको रखना है और मेजर करना है, सबके करना है, जितने सारे आपको बहुत सारे हैं, ए से लेके बी से कर सकते हो, बी से आगे बहुत सारे कर सकते हो, मगर आपको इतना बर्डन है, आप एग्जाम्पल तक क्या करोगे वो कलेक्टेड कर लेना। ओके, जैसे कि मैं कर रहा हूँ, देखो अभी मैं आपको समझा रहा हूँ, पहले ओ एंड डी है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर डिस्टेंस बिटवीन इस तरह से लिखना होगा आपको, डिस्टेंस बिटवीन, ये क्वेश्चन नंबर वन है आपका, ठीक है, एंड सॉल्यूशन कर रहा हूँ मैं, ठीक है, डिस्टेंस बिटवीन डॉट ओ एंड डी, ओ एंड डी इस तरह से लिखना है, लिख के मेरा इसका आया मान लो 3 सेंटीमीटर आया, फॉर एग्जाम्पल मैंने चेक नहीं किया है, अभी मैं स्केल लेके यहाँ पर चेक नहीं कर सकता, आप घर पे स्केल लेके यू हैव टू टेक योर स्केल एंड यू हैव टू चेक एंड यू हैव टू वेट, ठीक है, ओ एंड डी पे ऐसे पेज रखोगे, पेज पे स्केल ऐसे रखोगे और कितना सेंटीमीटर है वो लिखोगे, आपको मान लो आप फ्री रहते हो घर पे तो आप 20 कर लेना इस तरह से, 20 के लिख लेना ऐसे, डिस्टेंस बिटवीन डॉट ओ एंड डी, ए एंड बी, ए सी, ए डी, ए जी, ए एच, ए आई, ए जे, ए के, ये पूरा आपको करना है, फिर बात करें बी ए, बी डी, बी सी, बी जी, बी एच, बी आई, बी जे, इस तरह से आपको सारे करना है, क्लियर। सो मान लो आप जितना आपको अच्छा लगे 20 आप कर देना, तो मैंने आपके लिए कितना कर दिया है, एक कर दिया है, क्लियर। तो ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर वन में ए, क्या हो गया, ये क्वेश्चन नंबर वन में ए कंप्लीट हो गया। ओके, नेक्स्ट अब सेकंड क्वेश्चन पूछा है, देखो सेकंड क्वेश्चन क्या पूछा है, विच टू डॉट्स डू यू थिंक आर फार्थेस्ट फ्रॉम ईच अदर, यानी इस पेज में आपको एग्जांपल दिया है, इसमें ऐसे दो डॉट्स कौन से हैं बहुत दूर है, फार्थेस्ट मीन्स farthest, far means दूर, farthest means ये superlative degree है, far farthest यानी दूर, बहुत दूर, तो ये दोनों dots ऐसे कौन से हैं, they are very farthest from each other, तो यहाँ पर ये वाला ले लो, एक O ले लो और इस last में कोने में M ले लो, नहीं तो नीचे H ले लो, आपका मर्जी जो लेना है वो ले लो, मैं यहाँ पर ले रहा हूँ O and M, मैं लिख रहा हूँ dot B का सॉल्यूशन डॉट्स O एंड M आर फार्थेस्ट फ्रॉम ईच अदर। ओके, नाउ इन B क्वेश्चन व्हाट दे हैव गिवन मी, व्हिच टू डॉट्स आर फार्थेस्ट फ्रॉम ईच अदर, यानी कितने दूर हैं, यानी दे आर वेरी फार फ्रॉम ईच अदर, ओके, एक दूसरे से बहुत दूर है, तो अगर हम देखे जाए तो कौन से बहुत दूर है, O एंड M, डॉट्स O एंड M आर वेरी farthest from each other. Next C question. What the C question? C. Which two dots are nearest to each other? जो पास में है, बहुत पास में है, वो कौन से हैं? C अगर हम ले लें, ये D और O को ही ले लो, ये दोनों पास में हैं, तो लिख देंगे dots, dots D and O are nearest to each other. Okay? ये हो गया आपका first का question. Clear? So the two dots which are farthest from each other, next two dots are here which are nearest to each other. These O and M are farthest, D and O are nearest to each other. Okay, this is your first summary completed. Next we will go with the second one. Clear? So here Akbar and Birbal is there. Okay, first Akbar ne ek line draw kiya, for example ye ek draw line kiya, suppose for example 3 cm hai maan lo, theek hai, ye kiska line hai, Akbar ka hai, theek hai, ye Akbar's line hai, clear, abhi mujhe Birbal hai, to Akbar ne Birbal ko bola ki Birbal kya hai, Akbar ka mantri hai and wo bahut talented hota hai, to Akbar ne बीरबल को इस तरह से क्वेश्चन किया कि आप एक लाइन बनाओ, इससे भी बड़ा बनाओ और इसे मिटा के, इसे मिटाना नहीं है और आपको दूसरा लाइन बनाना है, इससे बड़ा बनाना है, तो बीरबल का वेरी टैलेंटेड है, उसने क्या किया, इसको मिटाया नहीं, एग्जैक्टली उसके ही नीचे दूसरा लाइन बना दिया,
खुद से बड़ा वो बन गया होगा 4 सेंटीमीटर, है ना। तो बीरबल ने बना दिया कि नहीं, तो बीरबल ने इसको मिटाया भी नहीं और उससे बड़ा बनाने के लिए बोला, बड़ा बना दिया उसका एग्जैक्टली नीचे। तो हम इस तरह से लाइन बना सकते हैं, यस। अगर मुझे बनाना है इससे भी और बड़ा लाइन बनाना है, इसे मिटाना नहीं है, इससे भी बड़ा बनाना है, बना सकते हैं, यस वी कैन मेक अ नेक्स्ट लाइन, यानी दूसरा लाइन हम बना सकते हैं। इसके नीचे आप करोगे क्या करोगे, दूसरा एक और लाइन बनाओगे उससे भी बड़ा, है ना, और इससे भी बड़ा बनाना है, बना सकते हैं, यस। और एक और लाइन इसके नीचे आप बनाओगे तो आपका दूसरा बड़ा लाइन हम बना सकते हैं, क्लियर। तो आपका सॉल्यूशन जो है इसका क्या लिखना है, नाउ कैन यू बी एज स्मार्ट एज बीरबल, मेक दिस लाइन शॉर्टर विदाउट एरेजिंग इट, जस्ट थिंक इज देयर एनी लॉन्गेस्ट लाइन। क्वेश्चन आपको क्या पूछा, अभी बीरबल का लाइन ये है 4 सेंटीमीटर, बिना एरेज किए आपको इससे छोटा बनाना है तो बना सकते हैं, ठीक है, मेक, यानी इससे छोटा बनाना है तो आप क्या करोगे, बस इतना छोटा बना लोगे तो इससे छोटा बन सकता है, क्लियर। अब जैसे आपको बनाना है छोटा बनाना है तो छोटा बना सकते हैं, एंड इफ यू वांट टू मेक अ बिगर वन यू कैन मेक, क्लियर। सो नाउ वी विल गो विद द ट्राई दिस, यहां पर आपको दिया है मेक अ राइट आर्म 1 सेंटीमीटर लॉन्गर देन लेफ्ट आर्म, ड्रॉ अ कप 1 सेंटीमीटर शॉर्टर देन दिस कप, या आपको नोटबुक में लिखने की जरूरत नहीं है, खाली आपको फर्स्ट सम ही लिखना है, क्लियर। फर्स्ट सम एंड ये बीरबल का सॉल्यूशन आपको पीडीएफ में आ जाएगा, और ये बीरबल का सॉल्यूशन और ये फर्स्ट सम का सॉल्यूशन यही आपको करना है, एंड ये ट्राई दिस वाला आपको नहीं करना है क्योंकि हम पिक्चर ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, क्लियर। अभी हम जाते हैं थर्ड सम पे, ठीक है। तो थर्ड सम में क्या दिया है, डू यू रिमेंबर दैट इज इन योर क्लास थर्ड यू मेजर्ड योर हाइट, क्या बोला है, आप क्लास थर्ड पढ़े हो, यस, आपने क्लास थर्ड कंप्लीट किया ना आपने, ओके, तो क्लास थर्ड आपने कंप्लीट किया, तो आपने आपका हाइट चेक किया, सो चेक किया तो कितना था आपका थर्ड में, तो अभी आपने फोर्थ सेंटर में चेक किया तो अभी कितना था, सो यू हैव टू मेजर, सो डू यू थिंक यू हैव ग्रोन टॉलर, सो बिफोर दैट थर्ड स्टैंडर्ड से कंपेयर करके अभी फोर्थ स्टैंडर्ड में आप हो, सो हैव यू सीन एनी चेंजेस इन योर बॉडी, ओके, चेंजेस कुछ आए आपके बॉडी में, आए कुछ, आप थर्ड स्टैंडर्ड से फोर्थ स्टैंडर्ड में थोड़ा बड़ा हुए हो तो कितने बड़े हुए, तो कंपेयर करो, फॉर एग्जाम्पल मैं ले रहा हूँ एग्जाम्पल, ओके, मैं जयेश ले रहा हूँ एग्जाम्पल, ठीक है, जयेश का एग्जाम्पल ले रहा हूँ, जयेश थर्ड स्टैंडर्ड में है, क्लियर, जयेश थर्ड स्टैंडर्ड में फॉर एग्जाम्पल 140 सेंटीमीटर है, क्लियर। अभी वो फोर्थ स्टैंडर्ड में आ गया, तो फोर्थ स्टैंडर्ड में जब आया जयेश का हाइट हुआ कितना हुआ, 150 सेंटीमीटर हुआ, कितना हुआ 150 सेंटीमीटर हुआ, तो हैव यू फ्रेंड्स आल्सो ग्रोन टॉलर, आपके फ्रेंड्स का भी हाइट बढ़ा, यस आवर फ्रेंड्स आल्सो ग्रोन टॉलर, तो मतलब जयेश का कितना हाइट बढ़ा, सो डिफरेंस यहाँ पर करोगे तो 150 सेंटीमीटर माइनस 140 सेंटीमीटर तो कितना सेंटीमीटर बढ़ा जयेश, 10 सेंटीमीटर, क्लियर। ये भी आपको नोटबुक में लिखना है, तो आप कौन सा एग्जाम्पल लोगे, आपके खुद के एग्जाम्पल ले लो, ठीक है, एक बार आपके घर में टेप होगा तो आप मेजर कर लो, सपोज मेजर करने के बाद 10 डिफरेंस ले लो, तो अभी आप थर्ड स्टैंडर्ड का तो आपको याद नहीं होगा, तो आप क्या करो अभी कितना हाइट है वो चेक कर लो, सपोज आपका 150 आया तो थर्ड का आप 140 ले लेना, क्लियर, आया समझ में आपको, चलो अभी हम जाते हैं फाइंड आउट फिल द टेबल बिलो, यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, आपको एक टेबल दिया है, ठीक है, जैसे कि ये टेक्स्ट बुक में है, तो आपको क्या दिया है, आपके फ्रेंड्स के नाम फाइल लेने हैं, तो ये आपका होमवर्क है, तो आपके फाइल के फ्रेंड्स के नाम लिखोगे, थर्ड स्टैंडर्ड में उनका हाइट कितना है वो लिखोगे, अभी नाउ प्रेजेंट ईयर, नाउ प्रेजेंट ईयर व्हाट इज द हाइट ऑफ योर फ्रेंड्स, दैट यू हैव टू राइट हियर, देन आफ्टर यू हैव टू मेक अ डिफरेंस ऑफ दिस, थर्ड स्टैंडर्ड में इतना है नाउ फोर्थ स्टैंडर्ड नाउ, ओके नाउ मेक अ डिफरेंस, सो हाउ मच ग्रोन world, okay, tallest persons in the world and she go through the height of that person, yani usne height dekh liya ki
कितने कितने हाइट, ये टॉलेस्ट पर्सन है तो इसका हाइट कितना है, इसका हाइट कितना है, इसका हाइट कितना है, क्लियर। सो अमंग दैट व्हाट शी नोटिस्ड मींस वन ऑफ देम वाज 272 सेंटीमीटर टॉल। सो उन बहुत सारे पर्संस में से उसने एक का देखा, तो उसमें से एक का कितना है 272 सेंटीमीटर, दैट इज जस्ट डबल ऑफ जुम्पास। यानी उसने ये नोटिस किया बहुत सारे टॉलेस्ट पर्सन में से एक का कितना है, व्हाट इज द हाइट ऑफ दैट पर्सन, 272 एंड इट इज डबल ऑफ जुम्पास, क्लियर। सपोज फॉर एग्जांपल मैं ले रहा हूं आपकी हाइट फॉर एग्जांपल 60 सेंटीमीटर है, क्लियर, और 60 + 60 कितना होगा 120, मेरा डबल है आपसे तो कितना होगा 120, क्लियर। इस तरह से इन द सेम मैनर उसने भी ये सोचा उसका 272 सेंटीमीटर है, ठीक है, तो इससे उसका कितना है डबल। अगर जुम्पा का अगर मान लो 50 है, ठीक है, और टॉलेस्ट पर्सन का कितना होगा 100 सेंटीमीटर होगा, है ना। तो अगर यहाँ पर आपके पास 100 नहीं है, ठीक है, 100 के केस में क्या है 272, 100 सेंटीमीटर के यहाँ क्या है 272, तो वैसे ही हमें क्या करना है अभी जुम्पा का हाइट कैलकुलेट करना है। यानी जुम्पा का डबल कौन है, ये टॉलेस्ट पर्सन, तो अभी जुम्पा का हाइट आएगा केस है, तो इसको हमें क्या करना है डिवाइड करना है, क्या करना है डिवाइड। अगर इसको टू पार्ट्स किया, ठीक है, टू से डिवाइड किया, टू पार्ट्स किया, तो उसमें से वन पार्ट का क्या होगा जुम्पा का हाइट आएगा। देयरफॉर द हाइट ऑफ, हम लिखेंगे यहाँ पर द हाइट ऑफ जुम्पा इज इक्वल्स टू 272 सेंटीमीटर डिवाइडेड बाय 2, क्लियर। यहाँ पर हम डिवाइड करेंगे 272 का, क्लियर, 2 1 2 0, 7 नीचे आएगा, है ना, 7, 2 3 6 1 रिमेनिंग, 2 नीचे आएगा फिर से, 2 6 12, तो जुम्पा का हाइट कितना है 136 सेंटीमीटर, कितना है जुम्पा का हाइट 136 सेंटीमीटर, क्लियर। नाउ क्वेश्चन में दिया है नीचे आपको, अभी ये टॉलेस्ट पर्सन आपके घर पे आया, क्लियर, ये टॉलेस्ट पर्सन घर पे आया, नहीं तो अपने स्कूल में आया है, अपने क्लासरूम में आया है, कुड दैट पर्सन पास थ्रू द डोर ऑफ योर क्लासरूम विदाउट बेंडिंग, वो बिना बेंड हुए क्लास में आ सकता है, यस, बिना बेंड हुए आ सकता है वो, यस और नो, वो बिना बेंड हुए नहीं आ सकता, बेंड होके ही उसे आना पड़ेगा, क्योंकि उसकी हाइट इतनी बड़ी है कि डोर से भी उसका हाइट ज्यादा है, तो जब वो क्लास में आएगा तो कैसा आना पड़ेगा उसको, बेंड होते ही आना पड़ेगा। तो आपको नीचे क्या लिखोगे, सो नो ही कैन नॉट एंटर इनटू आवर क्लासरूम विदाउट बेंडिंग, ये आपको लिखना है। नेक्स्ट, विल हिज हेड टच द रूफ ऑफ योर हाउस इफ ही स्टैंड्स स्ट्रेट, अगर आपके घर बहुत छोटा है, अगर वो घर में आया है तो उसका हेड अपने घर के छत पे लग सकती है, यस, अगर आपकी घर छोटी है तो लग सकती है, अगर 272 से कम है आपकी घर तो आप उसका हेड क्या होगा आपका घर पर टच होगा। तो ये पीडीएफ में इसका सॉल्यूशन रिलेटेड है, तो ये आपका वो आंसर आप लिख देना, क्लियर। नेक्स्ट वी विल गो विद द क्वेश्चंस, क्या दिया है द लॉन्ग एंड शॉर्ट ऑफ योर फैमिली, क्या दिया है आपके घर के, अभी आपके फैमिली के बारे में हम जानेंगे, ठीक है। नाउ वी विल गो विद योर फैमिली, सी इन योर फैमिली हु इज द टॉलेस्ट, मोस्ट ऑफली आवर फादर इज ओनली टॉलेस्ट, है ना, सो यहाँ पर लिखोगे हु इज द टॉलेस्ट इन योर फैमिली, तो आप क्या लिखोगे माई फादर इज द टॉलेस्ट इन माई फैमिली, इस तरह से आप लिखोगे। नेक्स्ट, हु इज द शॉर्टेस्ट इन योर फैमिली, अगर आप छोटे हो तो आपका खुद का नाम लिखोगे, दैट इज उमेश, आई एम इज द शॉर्टेस्ट इन माई फैमिली, कैसे लिखोगे उमेश आई एम इज द टॉलेस्ट इन माई फैमिली, शॉर्टेस्ट इन माई फैमिली, इस तरह से आप लिखोगे, क्लियर। नेक्स्ट, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन देयर हाइट्स, अभी आपको क्या करना है आपका पापा का हाइट चेक करना है, आप छोटे हो तो आपका वेट चेक करना है और दोनों का माइनस आपको कर देना है, क्लियर। सपोज फॉर एग्जाम्पल आपका पापा है 200 सेंटीमीटर, क्लियर, और आप हो 100 सेंटीमीटर, क्लियर, तो 200 में से 100 क्या है तो कितना 100 सेंटीमीटर, इस तरह से आप लिखोगे, ये भी आपका होमवर्क है, क्लियर। नाउ हम जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्लियर, यहाँ पर रेस हो रहा है, क्या हो रहा है
रिक्स। इसमें कौन कौन है रेस में? रेस में है, मैं नाम ले रहा हूं, रेस में है, रेस हो रहा है इस रेस में, 100 मीटर रेस है, क्लियर। 100 मीटर रेस में कौन कौन पार्टिसिपेट कर रहे हैं? वन इज अरुंधति। कौन है? अरुंधति। वन इज अरुंधति। नेक्स्ट है रेहाना। नेक्स्ट है रेहाना। नेक्स्ट थर्ड है उमा। नेक्स्ट फोर्थ है कौन खाना। ये चारों है, ये चारों रेस में पार्टिसिपेट किए हैं, क्लियर। तो अभी इनका डिफरेंस देखो। अभी अरुंधति जो है ये फिनिशिंग लाइन है, ये क्या है? फिनिशिंग लाइन है ये, ओके। फिनिशिंग लाइन टच होने में अरुंधति को जस्ट 6 मीटर अभी और दौड़ना है। अरुंधति को कितना दूर और दौड़ना है? खाली 6 मीटर। अगर वो 6 मीटर पार कर लेगी तो रेस में फर्स्ट कौन आएगा? अरुंधति। हु विल बिकम द फर्स्ट रनर? अरुंधति, क्लियर। फर्स्ट अरुंधति आएगी। नेक्स्ट बिहाइंड हर, अरुंधति के पीछे और कौन भाग रहे हैं? ये तीनों भाग रहे हैं, ठीक है। तो अरुंधति के पीछे रहना है, रहना के पीछे उमा है, उमा और कौन का है? तो फर्स्ट भागने में और फिनिशिंग लाइन टच करने में पहला फर्स्ट पोजिशन में कौन है? अरुंधति है, क्लियर। अरुंधति के पीछे रहना, रहना के पीछे उमा, उमा के पीछे कौन का ना? ये दोनों साथ में भाग रहे थे, उमा और कौन का, ठीक है। तो अभी देखो आपको क्वेश्चन पूछा है और हमें यहाँ पर ये दिया है, क्या दिया है? हाउ फार इज रेहाना फ्रॉम अरुंधति? तो यहाँ पर आपको चार्ट में दिया है, जब आप टेक्स्ट बुक में देखोगे ना तो पता चलेगा। तो ये है अरुंधति, ये है रेहाना, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में कितने अंतर का डिफरेंस है? 3 मीटर का, ठीक है। और फिनिशिंग लाइन ये है, इसमें अंतर कितना है? 6 मीटर, क्लियर। अगर अरुंधति 6 मीटर पार कर लेगी तो अरुंधति फर्स्ट आएगी, ठीक है। और रेहाना अगर 6+3 9 पार करेगी तो ये सेकेंड आ जाएगी, ठीक है। तो अरुंधति और रेहाना के बीच में तो कितना मीटर का है? 3 मीटर का है, क्लियर। नेक्स्ट फिर बाद में और खरकड़ा उमा एंड कोंकणा, इन दोनों रेहाना के बीच में, जैसे कि उमा एंड कोंकणा, इन दोनों के बीच में कितना डिफरेंस है? 6 मीटर, क्लियर। उमा और कोंकणा ये दोनों जो है रेहाना, इन दोनों के पीछे जो दोनों खड़े हैं, दोनों भाग रहे हैं, कितना डिफरेंस है? 6 मीटर का, ठीक है। इनको पार करने में और कितना का जाना पड़ेगा? 6 मीटर, 3 मीटर, 6 मीटर, तब ये फिनिशिंग लाइन पहुंचेंगे। तो रेहाना और उमा ये इन दोनों के बीच में कितना डिफरेंस का है? 6 मीटर के पीछे ये खड़े हैं। रेहाना के 6 मीटर के पीछे कौन खड़े हैं? ये दोनों खड़े हैं। तो अभी हमें आंसर देना है, देखो सी। So how far is Rehana from Arundhati? How far is Rehana from Arundhati? कितना? 3 meter. तो first का solution हो गया आपका 3 meter. Clear? Next B का करेंगे. So how far had Rehana from Konkana and Uma? So ये Konkana और Uma से कितने दूर में है? ये दोनों Rehana से कितने दूर में है? 6 meter में दूर में है. Clear? Next how far Konkana and Uma फ्रॉम फिनिशिंग लाइन? सो ये कोंकणा और उमा से कितने दूर में है? 6+6 कितना हुआ? 12, 12+3 कितना हुआ? 15. समझ में आया आपको? जैसे कि अरुंधति को 6 मीटर पार करेगी तो वो फिनिशिंग लाइन टच करेगी, रेहाना को 3+6 करेगी तो फिनिशिंग लाइन में टच करेगी, और ये उमा और कोंकणा को 6 पहले करना होगा, 6+3 9 करना होगा, फिर 9+6 15, तब जाके वो फिनिशिंग लाइन पे टच करेंगे। तो सी का क्वेश्चन क्या है बेटा आपका? सी का क्वेश्चन है हाउ फार कोंकणा एंड उमा फ्रॉम फिनिशिंग लाइन, फिनिशिंग लाइन से वो कितने पीछे है, कितने दूर पीछे है? दैट मींस 15 meters. कितना? 15 meters. तो आपको समझ में आने के लिए मैं लिख रहा हूँ 6 meters + 3 meters + 6 meters, दैट इज इक्वल्स टू 15 meters, क्लियर, ओके। नाउ अभी हम पढ़ेंगे कुछ सी, इसके बारे में यहां तक हो गया। नाउ वी विल गो विद द किलोमीटर्स। अभी आपको पता है ना किलोमीटर्स
1 किलोमीटर, आपको ये पता है, मैंने समझा दिया, ठीक है ना। सो अभी हाफ किलोमीटर में कितने मीटर्स होंगे? 500, यानी देखो 500 मीटर्स इज इक्वल्स टू हाफ किलोमीटर। ये फ्रैक्शन आपको पता है, आपने फर्स्ट स्टैंडर्ड में किया होगा, तो मैं इस तरह से लिख सकता हूँ ना। यस, तो हाफ किलोमीटर, हाफ किलोमीटर में कितने मीटर्स होंगे? 500 मीटर्स, यानी 1000 में हाफ कितना? 500, सो हाफ ऑफ द 1000 व्हाट? 500। सो इन द सेम मैनर हाफ किलोमीटर इज इक्वल्स टू हाउ मच? 500 मीटर, क्लियर। तो नाउ दे आर आस्किंग 1500 meters. Now they are what they are asking? 1500 meters race people run dash kilometers. अभी race हो रहा है, race में एक जन ने 1500 meters cross किया, 1500 meter cross किया, तो इसका क्या हुआ total? यानी इसको bifurcate करो, 1000 meters plus 500 meters, है ना? तो 1000 meters से मैं how much? 1000 meter is equals to 1 kilometer. That means this is 1 kilometer. And what is this? Half kilometer. Yes or no? So, ये क्या हो गया? 1.5 kilometer. 1.5 kilometer. Clear? अगर आपको ऐसे लिखना है तो ऐसे लिख सकते हो, नहीं तो इस तरह से भी लिख सकते हो, 1.5 kilometer. 1.5 kilometer. इस तरह से भी आप लिख सकते हो, ठीक है। आपको समझाने के लिए मैंने इस तरह से बायफर्केट करके समझा दिया है। नेक्स्ट 3000 meters. 3000 meters how much? 3 kilometer. ओके, यस, दिस वन। नेक्स्ट, नेक्स्ट वी विल गो विद द, ओके, नाउ वी विल गो विद द नेक्स्ट सम। सी, लास्ट ईयर हमारा एक स्कूल में स्पोर्ट डे हुआ था, ठीक है। तो स्पोर्ट डे में अपना रनिंग रेस हुआ था, याद है आपको? यस, तो रनिंग रेस में आपने, सो हाउ मच डिस्टेंस यू किया था उसमें? 100 मीटर किया था आपने, कितना किया था? 100 मीटर, क्लियर। मगर डिस्टेंस के हिसाब से है, डिस्टेंस के हिसाब से आपका नेम बदल जाता है, जैसे कि मैराथन रेस है, तो इसमें कितना डिस्टेंस यू हैव टू कवर? अप टू 40 किलोमीटर यू हैव टू कवर, अंडरस्टैंड? तब जाके वो मैराथन रेस कंप्लीट होता है। तो ये वन ही पार्टिसिपेट नहीं होते यहाँ पे, जैसे कि 3 to 4 मेंबर्स होते हैं, यहाँ से वहाँ तक भागना होता है, हाथ में कुछ होता है, ये जाके उन्हें देना होता है, फिर बाद में ये नेक्स्ट को पास आउट करते हैं, करके भी इस तरह से होता है वो मैराथन रेस। तो टोटल 40 किलोमीटर उन्हें ट्रैवल करना होता है, तब जाके वो मैराथन रेस होता है। मगर यहाँ पर मैराथन रेस करने के लिए बड़ा सा ग्राउंड नहीं है, उनके पास खाली एक स्टेडियम है, स्टेडियम ट्रैक है, तो वो कितना मीटर का है? 400 मीटर का है। कितने का है? 400 मीटर है। कितना है? सो ओनली 400 मीटर, क्लियर। सो स्टेडियम ट्रैक विच इज ओनली 400 मीटर, क्लियर। सो 10 rounds ऑफ ए स्टेडियम ट्रैक इज इक्वल टू हाउ मेनी किलोमीटर्स? अभी मैं, ओके, आई एम, सो इन स्टेडियम ट्रैक यहाँ से लेके वहां तक टोटली मैंने 10 rounds कंप्लीट किए। कितने राउंड्स कंप्लीट किए? 10 rounds। सो इफ आई कंप्लीट 10 rounds हाउ मेनी किलोमीटर्स आई ट्रैवल्ड? ओके, तो इन 1 round 400 किलोमीटर्स, 400 meters we are covering, ओके, तो इन 10 rounds how many kilometers we can cover? So therefore 10 into, जैसे कि आपने suppose for example 1 chocolate is 2 rupees, then what is the cost about 2 chocolates? 2 2 4, then 3 chocolates 2 3 6, 4 chocolates 2 4 8. In the same manner अगर 1 में 400 किया तो 2 में 2 4 8, यानी 2 4 8 2 into 400 800 meters. So in the same manner अभी हमें इसे क्या करना है, 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। Therefore 10 into 400 meter that is equals to 4000 meter. 4 1 4, 2 0 1 0, total 3 0, 4000 meters. And आपको पता है, क्या पता है आपको? 1000 meters is equals to 1 kilometer, है ना? Then 4000 meters is equals to how many kilometer? 4 kilometer. Then if there is a stadium track that is 400 meters, and how many rounds have done? 10 rounds. Total 10 rounds. Therefore how many kilometers I covered means 4 kilometer. तो मैंने कितना किलोमीटर कवर किया? 4 kilometer कवर किया। Next हम जाते हैं second sum पे, ठीक है। अभी मुझे है
मैराथन रेस कंप्लीट करना है तो मुझे टोटल डिस्टेंस कवर करना है 40 किलोमीटर ट्रैवल करना है, मगर स्टेडियम का कवर स्टेडियम ट्रैक कितना है, ओनली 400 मीटर है। तो फिर मैं 40 किलोमीटर ट्रैवल करने के लिए, मैराथन रेस कंप्लीट करने के लिए मुझे कितने राउंड्स लगाने होंगे तब जाके मेरा मैराथन रेस 40 किलोमीटर कवर होगा। तो देखो, सो इफ यू रन अ मैराथन ऑन अ स्टेडियम ट्रैक, अगर मैं स्टेडियम ट्रैक पे कर रहा हूं, यू विल हैव टू कंप्लीट हाउ मेनी राउंड्स, तो मुझे कितने राउंड्स करने होंगे। तो सॉल्यूशन में बी का सॉल्यूशन कर रहा हूं मैं, सो मुझे 40 किलोमीटर टोटल कवर करना है मैराथन रेस, और वो भी कहां करना है, इस स्टेडियम ट्रैक पे करना है। क्लियर? सो देखो, पहले हमें ये मीटर में है तो हमें जो भी 40 किलोमीटर में है इसको हम मीटर्स में कन्वर्ट करेंगे। क्लियर? देयरफॉर 40 किलोमीटर इज इक्वल्स टू, आपको पता है क्या, 1 किलोमीटर इज इक्वल्स टू 1000 मीटर, 2 किलोमीटर इज इक्वल्स टू 2000 मीटर, 3 किलोमीटर इज इक्वल्स टू 3000 मीटर। देयरफॉर 40 किलोमीटर इज इक्वल्स टू हाउ मेनी मीटर्स, मींस 40000 किलोमीटर, 40000 मीटर, दैट मींस 40 इनटू आप क्या मल्टीप्लाई करोगे, 1000 मल्टीप्लाई करोगे। क्लियर? सो 4 1 4 0 ये आएगा, ये 3 के 3 0 यहां पर आ जाएंगे, देन 40000 मीटर। तो मुझे मैराथन रेस कंप्लीट करने में मुझे कितने मीटर डिस्टेंस कवर करना होगा, 40000। सो अभी टोटल राउंड्स टू बी कंप्लीट, टोटल राउंड्स टू बी कंप्लीट इज इक्वल्स टू, अभी आपका क्या है, 40000। ठीक है, तो आपको स्टेडियम ट्रैक कितना है, 400, तो ऐसे 400 आपको कितने राउंड्स लगाने हैं, ऐसे 40000 कवर होने तक ऐसे आपको करने हैं, तो टोटल कितने राउंड्स बनेंगे, मींस आपको 40000 को 400 से डिवाइड करना होगा। तो 40000 डिवाइडेड बाय 400। क्लियर? तो आपको यहाँ पर 40000 को 400 से 400 बन जा 400। क्लियर? तो बचे कितने जीरो हैं, ये जीरो, सो ये जीरो नीचे आया, 400 जीरो जा जीरो। क्लियर? फिर से नीचे ये जीरो आ जाएगा, फिर से 400 जीरो जा जीरो। सो टोटल कितने राउंड्स करने पड़ेंगे आपको, 100 राउंड्स करने पड़ेंगे। तो टोटल दैट इज इक्वल्स टू 100 राउंड्स टू कंप्लीट मैराथन रेस। आया समझ में आपको, अभी 40 किलोमीटर पूरा एक मैराथन रेस कंप्लीट करने में आपको कितने राउंड्स लगाने होंगे, टोटल 100 राउंड्स लगाएंगे तो आप 40 किलोमीटर कंप्लीट किए होंगे। क्लियर? अभी हम जाएंगे नेक्स्ट सब में। ओके, नाउ अगर हम जाने वाले हैं लॉन्ग जंप के बारे में, किसके बारे में, लॉन्ग जंप। लॉन्ग जंप के लिए क्या होता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल एक यहाँ पर लाइन खींच देते हैं और यहाँ खड़े रहते हैं, वहां पर सैंड रहता है, आपको सैंड में छलांग लगा के आपको कूदना पड़ता है, तो कितना डिस्टेंस ज्यादा कवर किया होगा वो होगा फर्स्ट विनर। ठीक है, तो यहाँ पर कितने जन पार्टिसिपेट किए हैं, बहुत सारे पार्टिसिपेट किए हैं, फर्स्ट विनर धनु है, सेकेंड विनर गुरजीत है, और थर्ड विनर कौन है, गोपी है। क्लियर? सो हु इज द फर्स्ट विनर, धनु, एंड सेकेंड विनर गुरजीत, एंड थर्ड विनर गोपी। सो धनु लॉन्गेस्ट जंप, ही इज द फर्स्ट वन, सो ही इज, सो उसका ही लॉन्गेस्ट जंप हुआ, तो ही इज द फर्स्ट विनर इसके लिए। तो उसका लॉन्गेस्ट जंप कितना है, 3 meter 40 centimeter, 3 meter 40 centimeter, एंड व्हाट इज द गुरजीत जंप, 20 centimeter लेस देन धनु, धनु से 20 सेंटीमीटर कम है खाली, किसका, गुरजीत का, और गोपी का कितना है, गुरजीत से 5 सेंटीमीटर कम है। क्लियर? नाउ व्हाट यू हैव टू डू, व्हाट इज योर क्वेश्चन, मींस हाउ लॉन्ग आर गुरजीत एंड गोपी जंप, अभी गुरजीत का कितना जंप है एंड गोपी का जंप कितना है, देयरफॉर सॉल्यूशन अभी हमें करना है, गुरजीत जंप इज इक्वल्स टू व्हाट, धनुष जंप माइनस हाउ मच, 20 सेंटीमीटर। क्लियर? सो व्हाट इज द धनुष जंप, 3 मीटर 40 सेंटीमीटर माइनस 20 सेंटीमीटर। क्लियर? अगर आपको यहां पर करना है तो करो, 3 सेंटीमीटर
3 मीटर 40 सेंटीमीटर, यहाँ पर मीटर में ये तो 0 लिख देना, और 20 सेंटीमीटर तो आपका क्या आएगा, 3 मीटर 20 सेंटीमीटर आएगा। कितना आएगा, 3 मीटर 20 सेंटीमीटर। और आपको वो करने की भी जरूरत नहीं है, इजीली पता चल रहा है, मीटर तो इसमें है नहीं, यहाँ पर 40 सेंटीमीटर है, तो 40 सेंटीमीटर में से 20 सेंटीमीटर इफ यू विल सबट्रैक्ट देन फाइनल आंसर यू विल गेट, दैट मींस गुरजीत जंप इज इक्वल्स टू व्हाट, 3 मीटर 20 सेंटीमीटर। नाउ गोपी जंप, गोपी जंप इज इक्वल्स टू गुरजीत जंप माइनस गुरजीत जंप माइनस 5 सेंटीमीटर। क्लियर, तो व्हाट इज द गुरजीत जंप from previous sum, this one 3 meter 20 centimeter, 3 meter 20 centimeter minus 5 centimeter, so 3 meter, I'm directly subtracting 20 minus 5, 15 centimeter, so ये आपका हो गया। so ये कौन सा इस question का first sum हो गया, next second sum दिया है, देखो second, हाँ इतना ही आपका ये sum हो गया। अभी हम जाएंगे, यहाँ पर नीचे कुछ क्वेश्चन दिया है, आपको जस्ट गेस करना है और बोलना है, हाउ फार कैन यू थ्रो अ बॉल, आपके पास फुटबॉल है फॉर एग्जांपल, फुटबॉल आप एकदम तेजी से आपने जोर से लात मारा, तो फिर आप वो बॉल जाके कितना दूर गिरा आप एक बार चेक करो, और आप सोच सकते हो आप कितना दूर तक बॉल को किक कर सकते हो। आप छोटे हो, मोस्ट ऑफ यू आर इन फोर्थ स्टैंडर्ड, फोर्थ स्टैंडर्ड का जो भी चिल्ड्रन जो भी है मोस्टली 5 मीटर से ज्यादा, अगर लात मारा तो 5 मीटर तक से ज्यादा जाएगा नहीं, तो आप उस आंसर में क्या लिखोगे, 5 मीटर लिख देना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, लुक फॉर अ बिग बॉल लाइक अ फुटबॉल और वॉलीबॉल, हाउ फार कैन यू किक इट, इसमें क्या बोला है, फुटबॉल ले लो नहीं तो वॉलीबॉल ले लो जो ज्यादा दूर जा सकता है बड़ा वाला, तो अगर आप किक करेंगे तो लास्ट का 15 मीटर दूर तक वो जाएगा, उससे ज्यादा नहीं जाएगा। क्लियर, ओके, नाउ वी विल गो फॉर द नेक्स्ट सम। सी अभी लॉन्ग जंप किसके रिलेटेड चल रहा है, मींस देखो स्टेट लेवल होता है, सॉरी नेशनल लेवल होता है, इंटरनेशनल लेवल होता है, अगर इंटरनेशनल बोला तो पूरा वर्ल्ड, तो यहाँ पर आपको एक चार्ट दिया है, सो वुमेन्स एंड मेन्स फर्स्ट वन फर्स्ट सेकेंड, ओके मेन में फर्स्ट दिया है सेकेंड दिया है, वुमेन में फर्स्ट दिया है सेकेंड दिया है, वो भी वर्ल्ड रिकॉर्ड किसने किया दिया है एंड इंडियन रिकॉर्ड किसने किया दिया है, तो अभी इंडियन रिकॉर्ड की बात हो रही है, इंडियन रिकॉर्ड में फर्स्ट कौन आया हाई जंप में, यहाँ पर हाई जंप लॉन्ग जंप दिया है, ठीक है, तो हाई जंप में इंडियन रिकॉर्ड इंडिया में फर्स्ट आया है उसका नाम क्या है, व्हाट इज हिज नेम, चंद्रपाल, हु इज द वन, चंद्रपाल ही गॉट इंडियन रिकॉर्ड ऑफ हाई जंप एंड उसका हाई जंप किया उसने कितना किया, 2 मीटर 17 सेंटीमीटर, इसका उतना रिकॉर्ड है, ठीक है, मगर वर्ल्ड रिकॉर्ड में आया है उसका नाम है जेवियर, जेवियर उसका नाम है, उसने वर्ल्ड रिकॉर्ड किया है, वर्ल्ड रिकॉर्ड 2 मीटर 45 सेंटीमीटर किया है। क्लियर, तो अभी क्वेश्चन आपको क्या पूछा, सी व्हाट द क्वेश्चन दे आस्क्ड फॉर यू, हाउ मेनी सेंटीमीटर्स मोर शुड चंद्रपाल जंप इक्वल टू द मेंस वर्ल्ड रिकॉर्ड फॉर हाई जंप, अभी जेवियर ने इतना किया, अभी चंद्रपाल को और कितना कोशिश करना है तब जाके उसका वर्ल्ड रिकॉर्ड बन सकता है, तो उसका 17 सेंटीमीटर ये, यानी जब तक वो 45 सेंटीमीटर तक नहीं आएगा तब तक उसका वर्ल्ड रिकॉर्ड नहीं होगा, है ना, तो अभी इसका आंसर क्या होगा, यानी हम 2 मीटर 45 सेंटीमीटर में से इसमें से इसको निकाल देंगे तो जितना आया उतना और वो करेगा तो उसका वर्ल्ड रिकॉर्ड बनेगा, किसका, चंद्रपाल का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनेगा। क्लियर, तो रफली हम यहाँ पर कर लेते हैं 2 मीटर 17 सेंटीमीटर, 5 में से 7 नहीं जाएगा, 15, यू हैव टू टेक 10 बार ऑफ, 15 माइनस 7 8, 3 माइनस 1 2, सो कितना और करना पड़ेगा, 28 सेंटीमीटर और वो हाई और जंप करने का कोशिश करेगा तो वो वर्ल्ड रिकॉर्ड में हो जाएगा, कौन, चंद्रपाल, ठीक है। अभी हम सम करते हैं टोटली, अभी हमने यहाँ पर रफ में करके देखा और यहाँ पर हम टोटली करते हैं, ठीक है, सो दैट इज सॉल्यूशन करेंगे पहले, क्लियर, सॉल्यूशन में क्या लिखोगे आप, सॉल्यूशन में क्या लिखोगे,
total centimeters more should Chandrapal jump to equal the men's world record for high jump is equals to लिख के is equals यहाँ से लिखना है आपको ये how many attack है total लिखना है पहले total centimeter more should Chandrapal jump equal to the men's world record for high jump is equals to difference of difference of Chandrapal difference of Xavier high jump minus Chandrapal high jump ठीक है इस तरह से लिखोगे thereafter आपका क्या आएगा Xavier का कितना था 2 मीटर 45 सेंटीमीटर था नेक्स्ट चंद्रपाल का क्या था 2 मीटर 17 सेंटीमीटर क्लियर नेक्स्ट माइनस करेंगे तो अपना क्या आया था 28 सेंटीमीटर मोर सेंटीमीटर हैज टू मोर सेंटीमीटर ही शुड डन बाय द चंद्रपाल टू गेट द वर्ल्ड रिकॉर्ड फॉर हाई जंप ओके सो चंद्रपाल को और 28 सेंटीमीटर को कवर करना है तब जाकर उसका वर्ल्ड रिकॉर्ड बन सकता है क्लियर ओके नाउ सेकंड क्वेश्चन बॉबी के रिलेटेड क्वेश्चन दिया है सो बॉबी इज अ इंडियन रिकॉर्ड प्लेयर उसने इंडियन रिकॉर्ड बनाया है कितना वो भी हाई जंप सॉरी बॉबी ए शी इज अ गर्ल एक्चुअली वो गर्ल है वुमेन है तो वुमेन जंप में इसने रिकॉर्ड बनाया शी इज अ फर्स्ट रनर अप देखो तो उसने कितना कवर किया 1 मीटर 91 सेंटीमीटर रिकॉर्ड है वुमेन्स में शी इज द फर्स्ट वन एंड शी इज द इंडियन रिकॉर्ड ओके उसने इंडियन रिकॉर्ड बनाया है सो नाउ आपको क्वेश्चन क्या पूछा है टू कंप्लीट 2 मीटर्स अभी उसको कितना और होगा तो वो 2 मीटर कंप्लीट कर सकती है ठीक है तो हमें क्या करना है सीधा 2 मीटर्स में से माइनस कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा तो मैं यहां पर क्या कर रहा हूं रफर कर रहा हूं ठीक है क्लियर तो उसका जंप टोटल उसने कवर किया कितना 1 मीटर 91 सेंटीमीटर क्लियर 2 मीटर्स कंप्लीट होने में और कितना उसे करना है तब जाके वो 2 मीटर कर सकती है देखो अभी 91 तो 1 सेंटीमीटर 1 मीटर इज इक्वल्स टू हाउ मेनी सेंटीमीटर्स 100 सेंटीमीटर्स क्लियर सो देयरफॉर तो 2 मीटर होने में ऑलरेडी 1 मीटर है 91 सेंटीमीटर है तो इसको जाके कितना ऐड करने से ये 100 बनेगा 100 सेंटीमीटर से फिर 1 मीटर बनेगा तब जाके 1 मीटर प्लस 1 मीटर 2 मीटर बनेगा क्लियर तो अबे हमें यहां पर माइनस करके करना होगा 2 मीटर से अगर हम इसको माइनस कर देंगे तो आपका आ जाएगा आंसर उसे और कितना मीटर सेंटीमीटर करना है तब जाके उसका 2 मीटर बन सकता है आपको इजीली पता चल रहा है 91 को 9 ऐड कर देंगे तो क्या होगा 100 सेंटीमीटर है ना तो आप तो टोटल उसको 9 सेंटीमीटर करेगी तो टोटल 2 मीटर कंप्लीट हो सकता है ना तो डायरेक्टली हम बोल सकते हैं बिना माइनस किए मगर यहां पर मैं से तो हमें रफर करके दिखाना पड़ेगा ना सो 2 मीटर 00 सेंटीमीटर क्लियर तो 1 मीटर 91 सेंटीमीटर क्लियर सेंटीमीटर सेंटीमीटर सेम आ जाएगा 0 से जाएगा ना आई हैव टू टेक 10 बार फ्रॉम हियर एंड 9 ओके सो 10 माइनस 1 9 9 माइनस 9 0 सो मीटर 0 तो टोटल कितना आया 9 सेंटीमीटर आपका आ गया तो आपको क्या लिखोगे यहां पर टोटल सेंटीमीटर हाईएस्ट शुड बॉबी ए जंप टू रीच 2 मीटर इज इक्वल्स टू वो आप क्या करोगे 2 मीटर माइनस 1 मीटर 91 सेंटीमीटर आपका आंसर आएगा 9 सेंटीमीटर क्लियर ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर 2 ओके नेक्स्ट वी विल गो विद द थर्ड सम गैलिना'स लॉन्ग जंप इज नियरली तो गैलिना का लॉन्ग जंप क्या है पहले तो हम देखेंगे शी इज अ वर्ल्ड रिकॉर्डर वो वर्ल्ड रिकॉर्ड है वर्ल्ड रिकॉर्ड उसने किया है तो उसने कितना कवर किया है 7 मीटर 52 सेंटीमीटर उसका वर्ल्ड रिकॉर्ड का क्या है टोटल गैलिना का 7 मीटर 52 सेंटीमीटर इसके ऊपर आपको एमसीक्यू दिया है क्या गैलिना'स लॉन्ग जंप इज नियरली 7 मीटर है 7
7 मीटर है? नो, 7 मीटर से ज्यादा है क्योंकि 50 सेंटीमीटर भी है। ये ऑप्शन सही है? नहीं। नेक्स्ट, 8 मीटर, 8 मीटर कंप्लीटली है? नहीं। तो 7 मीटर एंड हाफ मीटर, यस और नो? 7 एंड हाफ, यानी 100 सेंटीमीटर में हाफ कितना होगा? 50 सेंटीमीटर, यानी हम हाफ मीटर बोल सकते हैं। तो 7 एंड हाफ मीटर, तो ये उसमें आ गया कि नहीं? यस, देयरफॉर इस थ्री ऑप्शन में आपका ऑप्शन कौन सा है? थर्ड, बी वन, आपका आंसर बी सही होगा। नेक्स्ट वी विल गो विद द फोर्थ वन। फोर्थ वन में आपको क्या क्वेश्चन पूछा? मींस लुक एट द वुमेन्स वर्ल्ड रिकॉर्ड, आपको वुमेन्स वर्ल्ड रिकॉर्ड देखना है। एंड व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन लॉन्गेस्ट जंप एंड हाईएस्ट जंप, आपको लॉन्गेस्ट जंप एंड हाईएस्ट जंप का क्या करना है? आपको डिफरेंस निकालना है, डिफरेंस यानी माइनस करना। चलो अभी हम फोर्थ का सम कर लेते हैं, डिफरेंस बिटवीन लॉन्गेस्ट जंप एंड हाईएस्ट जंप। तो यहाँ पर दोनों है, वर्ल्ड रिकॉर्ड का भी है एंड इंडियन रिकॉर्ड का भी है। तो आप क्या करोगे, पहले ए लिखोगे, यहाँ पे पहले लिखोगे डिफरेंस, डिफरेंस ऐसे लिखोगे, ठीक है? यहाँ पर लिखोगे वर्ल्ड रिकॉर्ड, वर्ल्ड रिकॉर्ड लिख के यहाँ पर लिखोगे, फिर बाजू में आप लिखोगे इंडियन रिकॉर्ड, ठीक है? तब जाके आपका आंसर हो जाएगा, है ना? तो पहले मैं क्या करूंगा, वर्ल्ड रिकॉर्ड का करते हैं, ठीक है? तो वर्ल्ड रिकॉर्ड का हम करते हैं, पहले डिफरेंस, पहले आप यहाँ पर लिखना है डिफरेंस ऑफ लॉन्ग जंप एंड हाई जंप, फिर लिखना है वर्ल्ड रिकॉर्ड एंड इंडियन रिकॉर्ड। वर्ल्ड रिकॉर्ड का हम डिफरेंस करते हैं 7 मीटर 52 सेंटीमीटर, ये क्या है? लॉन्ग जंप का है, ठीक है? इसमें से हमें हाई जंप निकालना है, 2 मीटर एंड 9 सेंटीमीटर, क्लियर? तब जाके आपका आंसर आ जाएगा, सेंटीमीटर सेम, 2 में से 2 नहीं जाएगा, देन यू हैव टू टेक बारो फ्रॉम हियर, 10 प्लस 2 12, इट विल बिकम 4, 12 माइनस 9 3 4, सेम एज इट इज मीटर, 7 माइनस 2 5 5 मीटर 43 सेंटीमीटर। नाउ इंडियन रिकॉर्ड, इंडियन रिकॉर्ड दैट इज 6 मीटर 83 सेंटीमीटर, नेक्स्ट 1 मीटर 91 सेंटीमीटर, ओके, माइनस 3 माइनस 1 2, 8 में से 9 नहीं जाएगा, देन वी हैव टू टेक बारो, 10 प्लस 8 18, 6 will become 5, 18 minus 9 9 meter, 5 minus 1 4 4 meter 92 centimeter, clear? Next we will move with the fifth sum. Okay, अभी Mike P is also one of the recorder, इसने world record किया है. So what is the record for his 8 meter 95 centimeter, 8 meter 95 centimeter. So now 8 meter 95 centimeter, इसको 5 hour करेंगे तो क्या हो जाएगा? 100 सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर means 1 meter, 8 meter plus 1 meter 9 meter. अभी क्वेश्चन फिफ्थ में आपको क्या पूछा? So how many centimeters he has to complete to make up 9 meter? ये पूछा है क्वेश्चन, यानी माइक को 9 meter पूरा कंप्लीट करने में और कितना सेंटीमीटर बनाना है? 5 सेंटीमीटर बनाना है ना? तो आप आंसर यहाँ पर लिखोगे, क्या लिखोगे? The mic has to make 5 centimeter more to complete 9 meters. क्या लिखोगे? Mic has to complete 5 centimeter more. Okay, to complete 9 meter. Okay, इस तरह से आप लिखोगे, आया समझ में? Next. नेक्स्ट हम जाते हैं लास्ट वन, अकॉर्डिंग रिलेटेड टू दिस क्वेश्चन, सिक्स्थ वन, हूज हाई जंप इज वेरी क्लोज टू 2.5 मीटर, किसका जंप 2.5 मीटर के क्लोज में है? तो जेवियर का 2 मीटर 45 सेंटीमीटर है, तो इसका 2 मीटर एंड हाफ मीटर, 2.5 मीटर यानी हाफ में, हाफ मीटर यानी कितना होगा? 50 सेंटीमीटर, तो ये 50 सेंटीमीटर के आसपास में ही है ना, 45, तो इसके लिए आप एमसीक्यूज में क्या लिखोगे? सिक्स्थ का सी वन इज द करेक्ट आंसर, क्लियर? नाउ वी विल गो फॉर द नेक्स्ट सम।